दोस्तों, अगर आपको सूखी खांसी है और कोई उपाय आपको नहीं मिल पा रहा घर में, तो मैं एक आसान घरेलू नुस्खा बता देता हूँ जो अगर आप कर लेंगे तो सूखी खांसी आपकी पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। आपको क्या करना है, 4-5 काली मिर्च का पाउडर लेना है, या आप ऐसी भी नॉर्मल आधा चम्मच काली मिर्च ले सकते हैं, या 5 काली मिर्च आपको पीस लें। और पीसने के बाद आधा चम्मच देसी घी के साथ मिला करके हल्का गुनगुना करके दिन में आप 3 बार लें। गारंटी से कह रहा हूँ, आपकी सूखी खांसी पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी अगर आपको कोई भी उपाय नहीं मिल पा रहा है। ज्यादा जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर लाइक कमेंट करें। इसी तरीके से आप मुझे फॉलो करते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।